जंगल में रहने वाला आरव जानवरों से बहुत मोहब्बत करता था। एक दिन उसने देखा कि हाथी गड्ढे में गिरकर फंस गया और ज़ोर ज़ोर से रोने लगा। डर के बावजूद आरव ने मदद करने का फैसला किया। जंगल के सब दोस्तों को मिलकर हाथी को बचाने लगे। मिलजुल कर काम करने से मुश्किल आसान हो जाती। आज आरव जंगल का सच्चा दोस्त बन गया। इस कहानी से हमें ये सबक मिलता है कि मिलजुल कर हर काम हल हो सकता है। ऐसी और वीडियो के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें।